ही वक्त गया जिससे मैं बोल्ट डलवाने आया था। चलो कोई नहीं, अब कल करवाएंगे भाई। वो छोटा सा एक राउंड मारते हैं फिर निकलते हैं वापस अपने घर। तो मादा बारिश में बहुत ये दिक्कत है, रोडों की ऐसे हो जाती है, गड्ढे हो जाते हैं भाई। 15% GST दिख रहा है मुझे रोड पे, जो कि घंटे के रूप में दिख रहा है, घंटे के रूप में। तो मादा यार मुझे आगे वाला माउंट लगाना है यार, वो निकला हुआ बहुत टाइम से भाई। पिछली बार निकाल लिया किसी पागल ने, पहले मैंने लगा रखा था बट उसके बाद किसी ने निकाल लिया। तो मुझे दोबारा माउंट लगाना है यार वाला, ताकि आगे से जो फ्रंट लुक है ना वो बहुत सेक्सी आता है। ये भी एक नया एंगल है जिससे भाई मस्त रिकॉर्डिंग हो रही है।